बांदा जनपद के बबेरू कोतवाली क्षेत्र अंतर्गत परसौली गांव में संदिग्ध अवस्था में एक युवक की सोते समय गोली मारकर हत्या कर दी गई। घटना को देखते हुए बांदा पुलिस अधीक्षक मौके पर पहुंचकर घटना का जायजा लिया है। मामला बबेरू कोतवाली क्षेत्र अंतर्गत परसौली गांव का है, जहां के रहने वाले अनिल सिंह पुत्र रमेश सिंह उम्र करीब 24 वर्ष की बीती रात्रि सोते समय संदिग्ध अवस्था में गोली लगने से मौत हो गई। जैसे ही सुबह परिजनों ने देखा तो कोहराम मच गया। वहीं परिजनों की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं परिजनों ने गोली मारकर हत्या किए जाने की बात कही है। वहीं सूचना मिलते ही बांदा पुलिस अधीक्षक अंकुर अग्रवाल, पुलिस क्षेत्राधिकारी राकेश कुमार सिंह मौके पर पहुंचे और घटना की स्थिति का जायजा लिया। वहीं बांदा पुलिस अधीक्षक अंकुर अग्रवाल ने बताया कि घटना को देखते हुए डॉग स्क्वाड फील्ड यूनिट की टीम मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल किया है। परिजनों की तहरीर पर मुकदमा पंजीकृत किया जाएगा और जांच कर जल्द ही इस घटना का खुलासा किया जाएगा। इस मौत से मृतक की पत्नी सुमन देवी सहित पूरे परिवार का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं मृतक के पिता ने बताया कि रात्रि में घर में घुसकर मेरे बेटे की गोली मारकर हत्या कर दी गई और मेरी भी हत्या करना चाहते थे। देखिए, थाना बबेरू अंतर्गत एक गांव पड़ता है परसौली। इसमें सुबह एक सूचना दी गई लगभग 7 साढ़े 7 बजे कि एक व्यक्ति अनिल सिंह, जिसकी उम्र लगभग 24 साल है, इनकी गोली लगने से मृत्यु हो गई है। तत्काल मौके पे SHO से COs पहुंचे और अभी वरिष्ठ अधिकारी मेरे द्वारा भी मुआयना किया गया है। फोरेंसिक टीम द्वारा भी, सर्विलेंस SOG सभी के द्वारा इसमें मुआयना किया गया है। इसमें जो घर वालों द्वारा बताया जा रहा है कि रात की घटना है लगभग 12 बजे की, पर सूचना जो पुलिस के पास प्राप्त हुई है वो दिन में हुई है। तो परिवार द्वारा जो भी तहरीर दी जा रही है उसमें मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है और सभी एंगल्स पे जांच हो रही है और जो भी इसमें सच्चाई होगी उसकी जल्द खुलासा करके इस केस को सुलझाया जाएगा और इसका निस्तारण किया जाएगा। बांदा से जीतू श्रीवास की रिपोर्ट। मीठे रसगुल्ला के संगे चटपटा समोसा भी खाओ। पांडे जी मिष्ठान भंडार पे एक बार तो आओ। जो एक बार खाए बाको बार बार मन ललचाए। बुंदेलखंड के पांडे जी को रसगुल्ला सबके मन को भाए। पांडे मिष्ठान भंडार, बरुआ सागर बस स्टैंड।